नमस्ते, आपका मेरे चैनल होम डेकोर इन्फो में स्वागत है। इस वीडियो में आपके लिए आज मैं खास लेके आई हूँ नेचर से इंस्पायर वॉलपेपर के आइडियाज़। इस वीडियो में आपको बहुत ही खूबसूरत वॉलपेपर के डिज़ाइंस देखने को मिल रहे हैं और सभी आपको नेचर से रिलेटेड है। तो आपको आज का ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाला है, तो वीडियो को लास्ट तक देखें। और इस तरह के जो वॉलपेपर होते हैं आप देख सकते हो कि आप लिविंग रूम में, बेडरूम में इस तरह लगा सकते हैं। चाहे तो आप डाइनिंग स्पेस हो तो वहाँ पर भी इस तरह के वॉलपेपर आप लगवा सकते हैं। और साथ ही अगर आप इसके साथ लाइटिंग की भी अच्छी तरह से लगा दें तो और भी खूबसूरत लगेंगे। तो आप भी अपने घर में इस तरह से ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो इसे लाइक कर दें, शेयर करें और साथ ही अपने चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।